जवानी का उन्होंने जिक्र किया है, जवानी मिट गई लेकिन खलिश दर्द मोहब्बत थी, जवानी मिट गई लेकिन खलिश दर्द मोहब्बत की वही महसूस होती है जो हमारे होती थी। इर्तिज़ा निशात के दो शेर याद आ रहे हैं, उन्होंने कहा था कि शायरी है ये नौशाद का म्यूजिक तो नहीं, शायरी है ये कोई नौशाद का म्यूजिक तो नहीं, शेर अच्छा है तो पूरी गा के दिखाता क्या है, हमको मालूम है पानी पे खड़ी है दुनिया, डूबना सबका मुकद्दर है डराता क्या है। आइए दोस्तों, मैं अगर उस शायर को आवाज ना दूं इस वक्त तो उसके साथ ये हकतलफी होगी और उसके साथ साथ उर्दू अदब की भी हकतलफी होगी। एक ऐसा शायर जिसने इल्मी और अदबी घराने में आंख खोली है, और यकीन बात है बिलाशुबा बात इससे पहले भी मैं दोहरा चुका हूं कि अजान के बाद अगर उसके कानों में आवाज गूंजी है तो उर्दू अदब और उर्दू शायरी की है। इरफान जाफरी जितने खूबसूरत नजर आते हैं उतने खूब से ज्यादा खूबसूरत इंसान भी है, और उससे कई ज्यादा खूबसूरत एक नासिम एक शायर है। मैं उनको उन्हीं के शेर से जहमत कलाम देना चाहता हूँ कि खुशबू हमारे हाथ को छूकर गुजर गई, हम फूल बांटते हुए पत्थर के हो गए। माइक पर मोहतरम इरफान जाफरी साहब। वालेकुम सलाम। इरफान भाई ने सलाम किया तो मैंने उसका जवाब दिया, और बड़े मजे में आपने अभी कुछ गजलें समाप्त की। गजल का मतलब कुछ यूं है शर्मी तारिक भाई, आपकी सदारत ने आपकी इजाजत के बाद के मतलब देखें कि रुते हैं हिजर की लेकिन विसाल ठहरा है। मतलब भाई रुते हैं हिजर की लेकिन विसाल ठहरा है, तुम्हारा लम्स तो जाना कमाल ठहरा है। रुते हैं हिजर की लेकिन विसाल ठहरा है, रुते हैं हिजर की लेकिन विसाल ठहरा है, तुम्हारा लम्स तो जाना कमाल ठहरा है। और शेर देखें कि वो एक नुक्ता जहां हमको आके मिलना था, आपकी नजर ये शेर कि वो एक नुक्ता जहां हमको आके मिलना था, उसे जनूब तो मुझको शुमाल ठहरा है। वो एक रुकता जहां हमको आके मिलना था, उसे जनूब तो मुझको शुमाल ठहरा है। और शेर देखें कि बस एक पल को रुको और रुक के देखो तो, बस एक पल को रुको और रुक के देखो तो, हमारे कल्ब में कैसा मलाल ठहरा है। बस एक पल को बहुत बहुत शुक्रिया। बस एक पल को रुको और रुक के देखो तो, हमारे कल्ब में कैसा मलाल ठहरा है। और तेरे जवाब से मशरूत है मेरी मंजिल, तेरे जवाब से मशरूत है मेरी मंजिल, न जाने कब से लबों पर सवाल ठहरा है। तेरे जवाब से मशरूत है मेरी मंजिल, न जाने कब से लबों पर सवाल ठहरा है। ओ तेरा प्यार जिसे मैंने ओढ़ रखा था, वो तेरा प्यार जिसे मैंने ओढ़ रखा था, हर एक निगाह में वो बेमिसाल ठहरा है। वो तेरा प्यार जिसे मैंने ओढ़ रखा था, हर एक निगाह में वो बेमिसाल ठहरा है। और मेरे रफीक रहे साजिशें भी की तुमने, मेरे रफीक रहे साजिशें भी की तुमने, यही वो बात है जिसका मलाल ठहरा है। बहुत बहुत
मेरे रफीक रहे, साजिशें भी की तुमने। यही तो बात है जिसका मलाल ठहरा है, और सफर में बीत गई उम्र जाफरी अपनी, सफर में बीत गई उम्र जाफरी अपनी, न कोई माह रुका है न साल ठहरा है। सफर में बीत गई उम्र जाफरी अपनी, न कोई माह रुका है न साल ठहरा है। और बिल्कुल इसी जमीन में और अजीज नबील को मैं ये गजल खासतौर से, मेहता भाई को तमाम, और अनिस भाई बस आप हैं तो आप बहुत जमाने बाद दिखाई दिए। गजल का मतलब मैं दूसरी गजल नहीं सुनाना चाह रहा था, लेकिन दिल चाह रहा था ये दो चार शेर सुना के अपनी जगह ले लूं। शेर सुने इस गजल का मतलब है कि अब ऐसे जबर में जीना मुहाल ठहरा है, अब ऐसे जबर में जीना मुहाल ठहरा है, इसी ख्याल पे आकर ख्याल ठहरा है। अब ऐसे जबर में जीना मुहाल ठहरा है, अब ऐसे जबर में जीना मुहाल ठहरा है, इसी ख्याल पे आकर ख्याल ठहरा है। और जिसे उरूज समझकर बहुत ही नाजा हो, जिसे उरूज समझकर बहुत ही नाजा हो, बस एक कदम पे उसी का जवाल ठहरा है। जिसे उरूज समझकर बहुत ही नाजा हो, जिसे उरूज समझकर बहुत ही नाजा हो, बस एक कदम पे उसी का जवाल ठहरा है। और हमें एक ऐसी हुकूमत के जेर साया है, हमें एक ऐसी हुकूमत के जेर साया है, जहां पे कत्ले गरीबा हलाल ठहरा है। अब आप गरीबा को किसी और लफ्ज से तब्दील करके शेर को जहन में दोहरा लें। बहुत सामने का लफ्ज आता है उसके लिए कि हम एक ऐसी हुकूमत के जेर साया है, जहां पे कत्ले गरीबा हलाल ठहरा है। उसे जलील किया जिसने लब अगर खोले, उसे जलील किया जिसने लब अगर खोले, तुम्हारा तर्ज अमल तो कमाल ठहरा है। उसे जलील किया जिसने लब अगर खोले, तुम्हारा तर्ज अमल तो कमाल ठहरा है। और नए जमाने की तमहीद बांधने वाले, नए जमाने की तमहीद बांधने वाले, तू आके देख कहां आके हाल ठहरा है। नए जमाने की तमहीद बांधने वाले, इरफान भाई, नए जमाने की तमहीद बांधने वाले, तू आके देख कहां आके हाल ठहरा है। वो कभी तो सोच तेरी सोच के नतीजे में, कभी तो सोच तेरी सोच के नतीजे में, गरीब शहर के सर पर बवाल ठहरा है। कभी तो सोच तेरी सोच के नतीजे में, गरीब शहर के सर पर बवाल ठहरा है। और वैसे जबर में जीना मुहाल ठहरा है, इसी ख्याल पे आकर ख्याल ठहरा है। बहुत बहुत शुक्रिया।